तो भाई आ गए अपनी लोकेशन पे, और ये रही बाइक जिसका रिव्यू करना था आज। रिव्यू तो क्या, आप देख ही सकते हो कितना पुराना मॉडल है ये। जिनकी बाइक है वो बता रहे हैं 1991 मॉडल है। ये देखो भाई, बंद कर दो बंद कर दो। तो बेसिकली इसका साउंड ही सुनाना था, जिसकी वजह से मैं आया हूँ, जो कि इसका ख़तरनाक साउंड है। एक्रापोविक की क्या आवाज़ करता हुआ ये आवाज़ कर रही है उससे ज़्यादा। तो अभी मैं आपको चला के भी दिखाता हूँ। इस पर लगाता हूँ अभी गोप्रो अपने हेलमेट पे, और फिर मैं अभी चला के भी दिखाता हूँ आपको। तो मिलते हैं फिर बाइक पे। और आवाज़ सुना देते हैं आपको।